अब आवाज़ नहीं आएगी। नीचे एक वीडियो नहीं बनाई तुमने का जो खराब है। यही है कि जब इसका काम करवाओ तो कंपनी करवाओ या इससे ज़्यादा 10 रुपये का काम करवाओगे और 1 लाख रुपये का खर्चा निकालेगा और प्रॉपर लिफ्ट पे लगवा के करवाओगे जिससे प्रॉपर फाइनल हमारी सीरीज कंप्लीट हो चुकी है। ब्रेकों में नॉइस थी बट क्या है कि हफ्ते में आ सकती है। उसके लिए हमें क्या करना है कि इसके ब्रेक पैड्स हैं वो हमेशा ओरिजिनल डलवाएँ, कंपनी से डलाएँ या कभी दूसरा डलाएँ, लेकिन ओरिजिनल डलाएँ। हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है।